अभी चेक कर सकते हो टायर बाहर निकाल दिया मैंने, ये नए वाले की और पुराने वाले की थिकनेस चेक करो कितनी सिंगल शॉकर वाली है। हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। और स्कूटी चेक कर सकते हो, ये ओला है, चेक कर सकते हो ओला की इलेक्ट्रिक स्कूटी है। और चेक कर सकते हो इसके अंदर दिक्कत है कि कस्टमर का कहना है कि इसके फ्रंट ब्रेक से घर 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 कोई घिसने जैसा कोई साउंड आ रहा है। तो किस चीज़ का साउंड है वो बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, तो पूरा बने रहे वीडियो के अंदर। तो ब्रेक चेक करो, ब्रेक टच हो गए पूरे, चेक करो। एक तो ब्रेक पूरे टच हो रहे हैं, डिस्प्ले है, चेक करो। इसके भी लाइनें बनने लगी, चेक करो। और जो इसके डिस्प्ले है वो भी इसके डाउन हो गए, चेक करो। ये जो डिस्प्ले है ये वाला डिस्प्ले तो पूरा टच होने लग गया, और ये वाला डिस्प्ले भी पूरा टच होने लग गया। तो इसका मतलब इसके जो फ्रंट डिस्प्ले है वो बिल्कुल घिस चुके हैं, और इसको मेरे को रिप्लेस करना पड़ेगा, तभी इसका जो घर घर का फ्रंट साउंड है वो इसका ओके होएगा, नहीं तो ओके हो नहीं पाएगा। तो इसके लिए मेरे को क्या क्या करना पड़ेगा, इसके लिए मेरे को ये डिस्प्ले है इसके, ये चेक करो डिस्प्ले, ये बाहर निकालने पड़ेंगे और नए रिप्लेस करने पड़ेंगे। उसके लिए मेरे को टायर के सारे बोल्ट खोलने पड़ेंगे एल के वाले, उसके बाद में टायर बाहर निकलेगा, उसके बाद में ये बाहर निकलेगा इसका, नहीं तो निकलेगा नहीं। तो इसको मेरे को खोलने के लिए इन एल के बोल्ट को खोलता हूँ, उसके बाद में मेरे को बाहर निकालना। और ये चेक करो, ये बाइक इसका मैं रियर व्हील खोलता हूँ, रियर व्हील के अंदर कपलिंग की कंडीशन चेक करना, कैसे कंडीशन चेक करो, कैसी कंडीशन है। तो इसके अंदर भी क्या हुआ, इसके अंदर एक तो कपलिंग रबर चेंज हुआ है, एक हाफ एक्सल का बेरिंग भी चेंज हुआ है, तो ठीक है। बाकी इसके अंदर अभी मैं टायर खोलता हूँ, उसके बाद में इसके जो डिस्प्ले है वो चेंज करता हूँ। उसका जो फ्रंट ब्रेक है वो पूरा टच होता है नहीं होता, ठीक है। और चेक करो सिंगल शॉकर वाली, चेक करो इसके डिस्प्ले चेंज कर रहा हूँ मैं फ्रंट के। तो इसके लिए मेरे को टायर बाहर निकालना पड़ेगा। अभी चेक कर सकते हो टायर बाहर निकाल दिया मैंने, डिस्प्ले भी बाहर निकाल दी मैंने, और पुराने डिस्प्ले की कंडीशन कुछ ऐसी निकली, चेक करो। ये मेटल से मेटल टकरा के चेक करो, इसके प्लेट पे भी निशान हो गए और बहुत ज़्यादा साउंड कर रहे थे, चेक करो। तो अभी पुराने और नए डिस्प्ले की थिकनेस चेक करो लेते की, ये चेक करो, ये नए डिस्प्ले की लेदर की थिकनेस चेक करो और पुराने की चेक करो, चेक करो। ये एक लेदर के बराबर दोनों लेदर की थिकनेस हो रही है, चेक करो। ये नए वाले की और पुराने वाले की थिकनेस चेक करो कितने घिस गए, ठीक है। अब मैं नए डिस्प्ले इंस्टॉल कर देता हूँ इसके अंदर, उसके बाद में करेंगे और लीवर चेक करेंगे वो कितना अंदर जा रहा है। पहले बिल्कुल टच हो रहा था, फिर बाद में टच नहीं होएगा, नए डिस्प्ले डाल देंगे तो ठीक है। मैं चेंज करता हूँ नए डिस्प्ले, उसके बाद में चेक करते हैं। अभी चेक करो फिटिंग कर दी है टायर की, और डिस्प्ले नए रिप्लेस कर दिए, और टायर बिल्कुल फ्री है, चेक करो। कोई साउंड ऐसा कुछ भी नहीं है, साउंड वगैरह कुछ भी नहीं है, बिल्कुल ओके है, चेक करो बिल्कुल फ्री है। और टायर बिल्कुल फ्री है, ब्रेक का लीवर भी ओके है। इसका डिस्प्ले चेंज किए, डिस्प्ले चेंज करने से इसका जो कर रहा था, जैसे डिस्प्ले का लेवल कम हुआ तो डिस्प्ले दोनों पास में आ गए, ऊपर से लीवर जो इसका पूरा टच हो गया, ऊपर का जो ब्रेक का लीवर है वो पूरा टच होने लग गया। तो अभी क्या हुआ, जो डिस्प्ले का लेदर है वो पूरे तरीके से जिस जगह था उस जगह ओके हो गया। पहले जो इसकी जो जगह रहना चाहिए उस जगह आ गया, मतलब यहाँ से डिस्प्ले लगाया तो ऊपर का जो ब्रेक का लीवर है ऑटोमेटिक उसकी जगह पे आ गया। तो अभी मैंने ऑयल फिलअप नहीं किया, ऑयल फिलअप करने की कोई ज़रूरत थी नहीं, क्योंकि ऑयल कम नहीं था वहाँ से, यहाँ पे डिस्प्ले खत्म हो गए थे। इस वजह से क्या हुआ, जैसे मैंने पुराने डिस्प्ले निकाल के नए डिस्प्ले लगाए तो जो ऊपर का जो ब्रेक का लीवर है वो उसकी जगह ओके आ गया, और अभी बिल्कुल ओके है। तो डिस्प्ले भी यहाँ से सही है, कोई साउंड भी नहीं है और सब कुछ ओके है। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक से। जब तक के लिए बाय बाय। चैनल पर चैनल सब्सक्राइब करो, वीडियो लाइक करो, थैंक यू।